दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। आज मेरे पास एक सीमैक्स कंपनी का वूफर आया है रिपेयरिंग के लिए, जिसमें प्रॉब्लम ये है कि ये जैसे ही लाइट में तार लगाते हैं तो ये हमिंग की आवाज़ देता है और कोई आवाज़ नहीं आती इसमें। ये देखिए, इसमें स्पीकर मैंने जोड़ दिए हैं चारों, और इस प्रकार से इसको अब लाइट की सप्लाई देंगे। तो मैं आपको दिखाता हूँ। इसको 200 वाट की सीरीज़ में लगाया है मैंने। तो ये 200 वाट की सीरीज़ का बल्ब बनाया हुआ है मैंने। इसकी सीरीज़ में मैं इसको सप्लाई दूंगा तो इसमें बल्ब नहीं जलेगा, शॉटिंग भी नहीं दिखाता है, और इस प्रकार से आप देखिए ये हमिंग की आवाज़ इसमें आती है। वॉल्यूम से अपने आवाज़ कम ज़्यादा करते हैं तो भी इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कंटिन्यू ये हमिंग की आवाज़ ही दे रहा है और कोई आवाज़ इसमें नहीं है। तो सॉल्यूशन करेंगे दोस्तों इस फॉल्ट का अभी हम, और आपको दिखाएंगे कि किस वजह से ये फॉल्ट इसमें आ रहा है। दोस्तों, अधिकतर ये फॉल्ट जैसे वॉल्यूम अपने कम ज़्यादा करते हैं, इसका मतलब इसका प्री एम्पलीफायर में जैसे इसकी किट वगैरह जो भी लगी है, जैसे यूएसबी लगी है या कोई भी चीज़ काम नहीं कर रही है, नई आउटपुट में वॉल्यूम काम कर रहा है। तो जहाँ तक है ऐसा फॉल्ट होता है हमिंग का और वॉल्यूम वगैरह से कोई आवाज़ कम ज़्यादा नहीं हो रही हो, तो अधिकतर ये फॉल्ट होता है मेन इसकी सप्लाई का, जिसके अंदर डायोड व कंडेंसर लगे हुए हैं। तो दोस्तों देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। अभी इसको ओपन करेंगे और फिर आपको दिखाते हैं अभी इसमें क्या फॉल्ट है। तो ये देखिएगा दोस्तों, मैंने इसको सेट को ओपन कर लिया है और अभी इसके अंदर ये सप्लाई के अंदर इसमें लगी हुई हैं 4 डायोड लगे हुए हैं। 1 2 3 4 डायोड लगे हुए हैं और ये 2 फिल्टर कंडेंसर लगे हुए हैं। अभी हम चेक करेंगे इनमें से ये डायोड खराब है या कंडेंसर खराब है, किस कारण से इसकी सप्लाई वीक है। सबसे पहले हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे कि इसमें एसी वोल्टेज कितने आ रहे हैं और आगे जो है डायोड के ऊपर डीसी वोल्टेज कितने बन रहे हैं। तो हम इसको ये सप्लाई देते हैं। खोलने के बाद सप्लाई मैंने बंद कर दी थी पहले, अब इसको मैं सप्लाई चालू करता हूँ। ये देखिए, फिर से इसमें वही हमिंग आवाज़ आने लगी है और अब हम इसको वोल्टेज चेक करेंगे। पहले हम इसके देखते हैं एसी वोल्टेज कितने आ रहे हैं ट्रांसफार्मर के द्वारा। तो ये ट्रांसफार्मर की 3 तारें हैं, इन तारों को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं यहाँ पे कितनी वोल्टेज आती है। तो इसकी मेन वायर पे आ रहे हैं 23 वोल्टेज और बीच की जो तार है ट्रांसफार्मर उस पे आ रहे हैं 11 वोल्टेज। तो बार की तारों पे डबल आते हैं, 11 दूना 22 और इसमें 23 वोल्टेज आ रहे हैं। अब इसके डायोडों के आगे जो वोल्टेज अलग बनते हैं वो चेक करेंगे हम कंडेंसर पे। इस कंडेंसर पे वोल्टेज देखिए आप आ रहे हैं 25 वोल्टेज, और दूसरे कंडेंसर पे वोल्टेज देखेंगे इस पे भी आ रहे हैं 25 वोल्टेज। ये एसी आ रहे हैं, जबकि हमें देखना है डीसी वोल्टेज। अब देखते हैं कि इस पे कितने वोल्टेज आ रहे हैं। अब ये देखिए, इस पे 10 वोल्टेज 11 वोल्टेज आ रहे हैं और इस पे 11 वोल्टेज आ रहे हैं, 15 वोल्टेज आ रहे हैं। तो ये इस पे 11 है कि 15 ये वोल्टेज में डिफरेंस आ रहा है। और लगभग ये जो कारण है हमिंग आने का, ये कारण होता है पावर सप्लाई का। पावर सप्लाई में कोई फॉल्ट होने की वजह से ये फॉल्ट आता है। तो अभी चेक करते हैं इसकी रेक्टिफायर को, इसमें से कौन से रेक्टिफायर इसके खराब हैं। तो बने रहिएगा दोस्तों मेरे वीडियो के साथ में। दोस्तों, इसके डायोड मैंने चेक कर लिए हैं, डायोड इसके चारों सही हैं। मल्टीमीटर से चेक करने पे सही कंटिन्यूटी दे रहा है, सही बता रहा है, और इसके कंडेंसर भी सही हैं। तो आगे देखते हैं, हो सकता है इसके ये आईसी वगैरह कोई शॉर्ट हो। इन आईसी के शॉर्ट होने की वजह से इस पावर सप्लाई पे लोड पड़ रहा हो, तो उसकी वजह से भी ये सप्लाई प्रभावित हो जाती है, तो भी ऐसा फॉल्ट इसमें आता है। तो देखते हैं भी ये किस वजह से है। इनमें से हो सकता है कोई आईसी शॉर्ट हो। तो ये देखिएगा दोस्तों, इसका बेस का आईसी जो है ये मैंने निकाल दिया है, और इसके बेस को आईसी के निकालने के बाद में अब हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे इस कंडेंसर पे और फिर इस कंडेंसर पे। इस कंडेंसर पे हम पॉजिटिव वोल्टेज चेक करेंगे, इस पे नेगेटिव वोल्टेज चेक करेंगे, और ग्राउंड पे मैंने ये नेगेटिव तार जोड़ के रखी है। ठीक है, तो अभी आप देखिएगा इस कंडेंसर के ऊपर वोल्टेज आ रहे हैं 16.4, जिस पे पहले दोनों में अलग अलग सप्लाई आ रही थी। ये 16.4 3 आ रहे हैं, और इस कंडेंसर पे भी ये देखिएगा आप माइनस वोल्ट जो हैं वो 16.5 आ रहे हैं, यानी लगभग ये बराबर वोल्टेज आ रहे हैं। और इसका
कारण ये है कि वो जो बेस आउटपुट का आईसी हमने निकाला है वो आईसी शॉर्ट था, और आईसी शॉर्ट की वजह से ही वोल्टेज का डिफरेंस आ रहा था और उसी वजह से हमिंग आ रही थी। तो अभी हम इसका बेस का आईसी नया डाल करके और इसकी आवाज़ चेक करेंगे कि ये प्रॉपर हो गया है सही या नहीं। ये देखिएगा दोस्तों, ये वूफर का आईसी इसका चेंज कर दिया है और अभी सेट को सप्लाई दी गई है। तो इस सेट के अंदर एफएम पे आप देखिएगा, ये इसमें शोर आ रहा है। अब इसमें हमिंग बंद हो चुकी है और एफएम पे ये शोर आ रहा है, इसका मतलब ये सेट चालू है। और अब हम इसको लगा करके चेक करेंगे इसकी आवाज़। देखिए सेट चालू हो चुका है और अभी इसके फॉल्ट जो हैं वो सब रिमूव हो चुके हैं, वोल्टेज वगैरह प्रॉपर हो गए हैं। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ में। दोस्तों, आपने अगर मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो आपको पसंद आए, अच्छा लगे तो लाइक व शेयर भी ज़रूर करें। थैंक यू।